इस बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में। मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, अगर आपको कोई भी कॉल करता है या आप कोई म्यूज़िक ऑन करते हो तो आपके फ़ोन से कोई भी आवाज़ नहीं आती, उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर पाओगे मैं आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाला वीडियो को जरा भी स्किप मत करना, क्योंकि सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि इस वीडियो का लाइक का एम है 50 लाइक आपको करवाने हैं। मुझे पता 100% आप करवा दोगे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन दबा दें, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर मैं लेके आता रहता हूँ। और अगर आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर क्लिक करके वहाँ पर मुझसे कुछ भी पूछ सकते हो। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, आपको कोई भी साउंड नहीं सुनाई दे रही, आपको कोई कॉल कर रहा है, तो आपको चले जाना है फ़ोन की सेटिंग में। फ़ोन की सेटिंग आपको ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट साउंड पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देख लेना है मीडिया वॉल्यूम रिंगटोन। तो यहाँ पर आपके फ़ोन में ये फुल होनी चाहिए, मतलब फुल आपको कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद अगर आपके फ़ोन में जो वॉल्यूम है वो फुल है, फिर भी आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही, तो फर्स्ट आपको करना क्या होगा, आपको करना है सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको चले जाना है सिस्टम पर। तो सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा रीसेट ऑप्शन। तो सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको रीसेट के ऊपर क्लिक कर देना है। आपका जो फ़ोन का डाटा है वो नहीं जाएगा। तो यहाँ पर आपको करना है सिर्फ रीसेट ऑल सेटिंग। तो सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको रीसेट ऑल सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हुई तो आपको करना क्या होगा, आपको करना है यहाँ पर आपको मिल जाएगा सिस्टम अपडेट। तो सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जहाँ पर आपको चेक कर लेना आपके फ़ोन में कोई अपडेट नहीं आया। अपडेट आया हुआ तो आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पर आपको क्लिक कर देना है। तो ये आपका फ़ोन अपडेट हो जाएगा ऑनलाइन, ठीक है, इंटरनेट से। उसके बाद अगर आपकी जो प्रॉब्लम है फिर भी नहीं सॉल्व हुई तो आपको अपना फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है, ऑफ़ करके ऑन कर लेना है। अगर फिर भी ऐसी प्रॉब्लम द्वारा आ रही है, मतलब फिर भी आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हुई, तो हो सकता है आपके हार्डवेयर में प्रॉब्लम हो, आपकी जो रिंगर है फ़ोन का उसमें प्रॉब्लम हो। आप किसी शॉप पे जाके या आप वीवो के सर्विस सेंटर पर जाके वहाँ पर आप इस रिंगर को रिप्लेस कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। जो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। ओके बाय।